पैसा तो लग गया उसको, हमको गम नहीं है, लेकिन हमारे बच्चे को हम नहीं बचा पाए। किडनी में इन्फेक्शन हो गया है, बाथरूम नहीं हो रही है, इसलिए ये नागपुर रेफर कर रहा है। पहले दिन जो सिरप दिए थे उन्होंने, तो वो जो सिरप उसके पीने के बाद उल्टी हुई और दस्त हुए, और दूसरे दिन से वो मतलब पहचानना बंद कर दी। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 22 बच्चों की किडनी फेल होने से वो अपनी ज़िंदगी की जंग से हार चुके हैं और मौतों का आंकड़ा लगातार छिंदवाड़ा में बढ़ता जा रहा है। छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत, बैतूल के 2 और पांडुरना का 1 बच्चे की किडनी फेल होने के कारण ये मौत हुई है। जो कफ सिरप बच्चों को दिया गया वो परासिया के डॉक्टर प्रवीण सोनी के द्वारा दिया गया। डॉक्टर प्रवीण सोनी को हिरासत में ले लिया गया, वहीं उन्हें जेल भेज दिया गया। उनके मेडिकल स्टोर को लाइसेंस को निरस्त कर दिया। साथ ही उनके भतीजे जो होलसेलर डिस्ट्रीब्यूटर थे राजेश सोनी, उनको भी पुलिस ने हिरासत में लेकर पूछताछ की है। कोल्ड ड्रिप कफ सिरप जिससे पूरे बच्चों की मौत हुई है, वो कोल्ड ड्रिप सिरप के निर्माता तमिलनाडु के कांचीपुरम के श्रेयस फार्मास्यूटिकल कंपनी के मालिक हैं। इनके मालिक रंगनाथ गोविंदम को भी एसआईटी की टीम जो 12 लोगों की गठित हुई थी छिंदवाड़ा से, उन्होंने जा करके उनकी फैक्ट्री को सील कर उन्हें गिरफ्तार किया और पूछताछ के लिए उन्हें छिंदवाड़ा लाया जाएगा और न्यायालय में पेश किया जाएगा। परंतु कहीं ना कहीं इस दर्दनाक हादसे और बच्चों की मौत का सिलसिला निरंतर जारी है। प्रतिदिन कुछ न कुछ बच्चे मौत की आगोश में जा रहे हैं। नागपुर में अभी फ़िलहाल 10 बच्चे भर्ती हैं जो ज़िंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। विभाग लगातार ताबड़तोड़ कार्रवाई कर तो रहा है, परंतु कहीं ना कहीं इस सिस्टम की लापरवाही ने इन सब बच्चों की जान ली है। माननीय मुख्यमंत्री ने पीड़ित परिवारों को 4-4 लाख रुपए की सहायता भी दी। अपने बच्चे के लिए लाखों रुपए खर्च किए हैं। क्या मध्य प्रदेश सरकार उनकी भरपाई करेगी? देखना होगा कि इन मौतों के सिलसिले को क्या मध्य प्रदेश सरकार रोक पाती है या इसी तरह निरंतर ये आंकड़ा बढ़ता रहेगा। मेरा नाम अमीन खान है, मैं अदनान का पिता हूँ। न्यूटन चिगली, तहसील परासी, जिला छिंदवाड़ा से हूँ। मेरा लड़के का जब ट्रीटमेंट हुआ था, बुखार आया था, तो जब उसकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ गई तो हमने छिंदवाड़ा नागपुर लेके गए थे उसको। तो जब ज़्यादा वो लगने लगा तो हमने तुरंत डॉक्टर से मुलाकात की जब इलाज के दौरान। तो उन्होंने वो डिफ़िकल्ट है बोले, इसकी भी बोले तबीयत थोड़ा सा डिबेट कर ले तो आपको थोड़ा पैसा का इंतजाम करना पड़ेगा, किडनी का इन्फेक्शन बताया था डॉक्टर ने नागपुर में भी। तो हमने तुरंत में तो जेवर भेज दिए थे हमने, और उसके बाद फिर उसकी तबीयत नहीं आराम लगी, सुधरी, तो फिर उसके बाद हमने रिश्तेदारों से, अड़ोस पड़ोस वालों से उधार पानी करके 6-7 लाख रुपए हमको लग गए। यानी हमको लेना पड़ा उधार, इधर उधर से जेवर तक हमने भेज दिए तुरंत। और उसके बाद अब कंडीशन ऐसी हुई कि ना हमारा बच्चा बचा और ना ही पैसा बच पाया। पैसा तो लग गया उसको, हमको गम नहीं है, लेकिन हमारे बच्चे को हम नहीं बचा पाए।